दक्षिण अमेज़न के घने जंगलों में एक ऐसा पक्षी पाया जाता है जिसका स्वरूप और जीवन शैली बेहद अनोखी है। यह पक्षी है होप्जिन। होप्जिन मुख्य रूप से पौधों के पत्तियों और फलों को खाता है, जो उसे एक शाकाहारी पक्षी बनाता है। यह एकमात्र ऐसा पक्षी है जो मुख्य रूप से पौधे का भोजन करता है, जबकि अधिकांश पक्षी कीड़े या मांस खाते हैं। होप्जिन पक्षी झुंड में रहते हैं और छोटी छोटी बस्तियों में घोंसला बनाते हैं। वे अक्सर मौसमी बाढ़ वाले जंगलों में पानी के ऊपर लटके हुए पेड़ों पर घोंसले बनाते हैं। एक घोंसले में आमतौर पर 2 से 3 अंडे होते हैं। होप्जिन पक्षी की एक अनोखी विशेषता इसकी बदबूदार गंध है। होप्जिन पक्षी के पैर इतने मजबूत होते हैं कि यह पेड़ों पर चढ़ने में एक चैंपियन है।